السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، ویلکم ٹو آن لائن میتھ ٹیوٹوریلز۔ جیسے کہ لاسٹ ویڈیو میں ہم نے دیکھا، ہم نے دیا ہے کوڈریٹک ایکویشن 10th کلاس کے میتھ سے، جو چیپٹر 4 ہے وہاں پہ۔ تو اس کوڈریٹک ایکویشن کے ہم نے اس فسٹ والے ویڈیو میں دیکھا کہ دیر آر 4 میتھڈس آف سالوونگ اے کوڈریٹک ایکویشن۔ فسٹ ون فیکٹرائزیشن میتھڈ، سیکنڈ ون کوڈریٹک فارمولا میتھڈ، تھرڈ ون کمپلیٹنگ اسکوائر میتھڈ، اینڈ دا فورتھ ون اسکوائر روٹ پراپرٹی میتھڈ۔ تو یہ جو پہلا میتھڈ ہے فیکٹرائزیشن میتھڈ، یہ ہم نے پڑھا کل فسٹ والی ویڈیو میں۔ آج ہم یہ سیکنڈ میتھڈ جو ہے کوڈریٹک فارمولا میتھڈ، یہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، میں آپ کو بتاتے چلوں، جو کوڈریٹک فارمولا میتھڈ ہے، یہ کوڈریٹک فارمولا میتھڈ ون آف دا بیسٹ میتھڈ ہے کوڈریٹک ایکویشن کو سالو کرنے میں۔ کوڈریٹک فارمولا میتھڈ ون آف دا بیسٹ میتھڈ، ریممبر اٹ، ون آف دا بیسٹ میتھڈ ہے کوڈریٹک فارمولا میتھڈ، کیونکہ یہ کسی بھی ایکویشن پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے۔ کوئی بھی ایکویشن ہو، کوڈریٹک فارمولا میتھڈ ہمیں اس کا سلوشن نکال کے دیتا ہے، اس کے روٹس نکال کے دیتا ہے۔ اس لیے آج کے اس ٹاپک میں، آج کے اس ویڈیو میں آپ غور سے دیکھیں، غور سے انڈرسٹینڈ کریں کہ کوڈریٹک فارمولا میتھڈ ہم کیسے یوز کرتے ہیں، ہم کیسے امپلیمنٹ کرتے ہیں ایک کوڈریٹک ایکویشن پہ۔ سو لیٹ اس موو اور ٹوڈیز ٹاپک، دیٹ از کوڈریٹک فارمولا میتھڈ فار سالوونگ کوڈریٹک ایکویشن۔ یہ ہے سیکنڈ ویڈیو، اور اس سیکنڈ ویڈیو میں ہم دکھا رہے ہیں سیکنڈ میتھڈ فار سالوونگ اے کوڈریٹک ایکویشن۔ کل ہم نے فرسٹ پڑھا ہے فیکٹرائزیشن میتھڈ، آئی ہوپ کہ آپ نے وہ سمجھا ہوگا۔ تو آج کے کوڈریٹک فارمولا میتھڈ میں ہم فرسٹ آف آل ہم لیں گے جنرل فارم آف کوڈریٹک ایکویشن۔ آپ جانتے ہیں جنرل فارم آف کوڈریٹک ایکویشن ہے ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی۔ یہاں پہ جو یہ کوفیشنٹس ہے اے اور بی اور سی، آج کے اس ٹاپک میں، اس میتھڈ میں ہمیں یہی اے بی سی جو ہے کوفیشنٹس آف دا ٹو کوفیشنٹس اینڈ ون کانسٹنٹ، یہی ہم نے یوز کرنے ہیں۔ تو یہ ہم کیسے یوز کرتے ہیں؟ فرسٹ آف آل ہم کیا کریں گے، کوفیشنٹس لکھیں گے الگ الگ، اے کا ویلیو، بی کا ویلیو، سی کا ویلیو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کے بعد ہم یہاں پہ ایکسپریشن لکھیں گے بی اسکوائر مائنس فور اے سی۔ دو فسٹ وی فائنڈ دا ویلیو آف دس بی اسکوائر مائنس فور اے سی، دس ویلیو وی کال ان دس میتھڈ ایز ڈسکریمنٹ۔ اوکے، سو بی اسکوائر مائنس فور اے سی، بی اسکوائر مینس جو یہاں پہ ایکس کا کوفیشنٹ ہے، فار ایگزامپل اگر 3x ہوگا تو 3 اسکوائر یہاں پہ لکھیں گے ہم، مائنس 4 انٹو اے کا ویلیو انٹو سی کا ویلیو، ٹھیک ہے نا۔ ایسے ہم نیکسٹ ایگزامپل میں دیکھیں گے۔ تو جب بی اسکوائر مائنس 4 اے سی کا ہم نے ویلیو نکالا، تو اب روٹ آف دا کوڈریٹک ایکویشن کیا روٹس ہیں، وہ کس فارمولا میں، دیٹ ووڈ بی کیلکولیٹڈ بائی دا فارمولا گیون بلو۔ ایکس مینس کا جو روٹ ہے، ایکس کا ویلیو ہے، مائنس بی کوفیشنٹ آف ایکس وتھ نگیٹو سائن، پلس مائنس روٹ بی اسکوائر مائنس فور اے سی ڈیوائڈ بائی ٹو اے۔ یہ پلس مائنس یہاں پہ کیوں آیا، یہ آپ جانتے ہو، جیسے جب بھی ہمیں روٹ میں کوئی ویلیو ہوگا، سے ہم یہاں پہ 9 لکھیں گے، تو 9 کا ویلیو جب ہم نے نکالنا ہے، روٹ 9 کا، ہم یوزولی نارملی ہم لکھتے ہیں روٹ 9، اس کو ہم لکھتے ہیں روٹ 3 کا اسکوائر، روٹ 3 کا اسکوائر لکھتے ہیں نا ایسے۔ تو اسکوائر اور اسکوائر روٹ کو نیوٹرلائز کر کے ہم نکالتے ہیں 3، ہم بولتے ہیں روٹ 9 3 کے برابر ہے۔ بٹ روٹ 9 اونلی 3 کے برابر نہیں ہوتا ہے، ہم آج دوسرا چیز دکھائیں گے آپ کو یہاں پہ۔ روٹ 9 اس کو لکھیں گے ہم روٹ 9 کے بدلے ہم لکھیں گے مائنس 3 کا اسکوائر، ایم آئی رائٹ؟ کیا مائنس 3 کا یا نگیٹو 3 کا اسکوائر یہ ہوتا ہے 9 کے برابر؟ یس، مائنس 3 انٹو مائنس 3 جب ہم کرتے ہیں، مائنس 3 انٹو مائنس 3، یا ہم بولتے ہیں نگیٹو 3 انٹو نگیٹو 3، دیٹ از آلسو اکول ٹو 9۔ اٹ مینس پازیٹیو 9 صرف 3 انٹو 3 سے نہیں بنتا ہے، 3 انٹو 3 اکول ٹو 9، 3 انٹو 3 اکول ٹو 9۔ 9 پازیٹیو 9 صرف 3 انٹو 3 نہیں بنتا ہے، بلکہ پازیٹیو 9 مائنس 3 انٹو مائنس 3 بھی بنتا ہے۔ اوکے، تو ہم لکھیں گے روٹ 9 اکول ٹو انڈر روٹ 3 کا اسکوائر، اور انڈر روٹ
माइनस थ्री का स्क्वायर, ओके, अंडर रूट माइनस थ्री स्क्वायर। तो यहाँ पे जब स्क्वायर और रूट न्यूट्रलाइज हुआ, कैंसिल हुआ, यहाँ पे भी स्क्वायर और स्क्वायर रूट न्यूट्रलाइज हुआ, तो हमें क्या निकला, नेगेटिव थ्री। तभी हम लिखते हैं जो भी रूट हो इसके बाहर लिखते हैं हम प्लस माइनस, मीन्स कि अगर अंदर से हम निकालेंगे कोई वैल्यू पॉजिटिव तो वो वैल्यू पॉजिटिव भी होगा नेगेटिव भी होगा, ठीक है ना। या हम लास्ट पे लिखते हैं रूट नाइन इक्वल टू प्लस माइनस थ्री। आपको ये समझ आया, हमने यहाँ पे रूट के बाहर प्लस माइनस क्यों लिखा, क्योंकि जो भी रूट में होता है जब रूट से बाहर आता है वो दो साइंस में आता है, या आता है पॉजिटिव या आता है नेगेटिव, ओके। सो एक्स इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर एस, दिस वी कॉल एज क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड दिस, ओके। सो इट मीन्स एक्स के कितने वैल्यूज है यहाँ पे, टू वैल्यूज क्या है, एक है एक्स इक्वल माइनस बी, तो यहाँ से लेते हैं हम पॉजिटिव ही, तो दूसरा लेते हैं एक्स माइनस बी नेगेटिव, यानी रूट से जो निकलेगा उसके बाहर नेगेटिव साइन, रूट जो यहाँ पे जो रूट के अंदर निकलेगा उसके बाहर पॉजिटिव साइन। सो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैं आपको कुछ मजीद इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। जो ये वैल्यू ऑफ एक्स है, ये वैल्यू ऑफ एक्स, ये वैल्यू ऑफ इस वैल्यू ऑफ एक्स, ये ज़्यादा डिपेंड किस पे पड़ता है, ज़्यादा डिपेंड किस पे रखता है, ये डिपेंड रखता है जो रूट के अंदर का वैल्यू होगा। तभी मैंने लिखा है कि एक्स डिपेंड्स अपॉन द वैल्यू ऑफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी। फॉर एग्जाम्पल, अगर बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी ग्रेटर देन जीरो, मीन्स पॉजिटिव आया तो रूट के अंदर जो है पॉजिटिव वैल्यू चला जाएगा। जब रूट के अंदर पॉजिटिव वैल्यू चला जाएगा तो उस पॉजिटिव वैल्यू का जब स्क्वायर रूट निकालते हैं तो वो कुछ वैल्यू बनेगा, ठीक है ना। इट मीन्स माइनस बी प्लस समथिंग, माइनस बी माइनस समथिंग डिवाइड बाई टू ए, तो हमारे टू रियल रूट्स वो भी डिफरेंट होंगे। अगर सेकंड कंडीशन बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इक्वल टू जीरो, ठीक है ना, जो हम यहाँ पे पहले मैंने बोला यहाँ पे निकालते हैं ना बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी, अगर उस इक्वल टू जीरो आया तो इस वाले इसमें क्या जाएगा, जीरो, इसमें क्या जाएगा, जीरो। इट मीन्स माइनस बी प्लस जीरो, माइनस बी माइनस जीरो, तो जीरो का वैल्यू ना ऐड करने से वैल्यू बढ़ता है ना माइनस करने से वैल्यू बढ़ेगा। इट मीन्स यहाँ निकलेगा माइनस बी डिनोमिनेटर पे टू ए, यहाँ माइनस बी डिनोमिनेटर में टू ए, ठीक है ना। तभी मैंने लिखा है वन रियल रूट, वन मीन्स सेम रियल रूट्स। तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर ए सी अगर हमें निकला एक्स स्क्वायर माइनस फोर ए सी लेस देन जीरो, लेस देन जीरो मीन्स नेगेटिव वैल्यू, इट मीन्स रूट के अंदर क्या आएगा, नेगेटिव, यहाँ पे भी नेगेटिव और यहाँ पे भी नेगेटिव। आपको बता आ रही है समझ, जब नेगेटिव वैल्यू इसमें जाएगा, जब नेगेटिव वैल्यू इसमें जाएगा तो वो नेगेटिव रूट में जो होता है उसको कहते हैं हम कम्प्लेक्स नंबर, ठीक है ना। वही मैंने लिखा है कि जब बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी ग्रेटर देन जीरो तब क्या होता है, एक्स के दो वैल्यूज होते हैं, माइनस यहाँ पे पॉजिटिव, और जब बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इसमें होता है वन रियल रूट, या हम कहते हैं टू इक्वल रूट्स, दो रूट से मगर इक्वल है, दैट मीन्स वन ही रूट है। तो एक्स इक्वल टू माइनस बी बाई टू ए, एक्स इक्वल टू माइनस बी बाई टू ए, ठीक है ना। तो थर्ड जब नेगेटिव होगा तो इसमें नेगेटिव नंबर आएगा, विल ओकर इन स्क्वायर रूट विच बिकम्स ए कम्प्लेक्स नंबर, वो रूट आपने बाद में नहीं निकालना है। नाउ हम लेंगे एग्जांपल्स। एग्जांपल फर्स्ट में हमने ली एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, फोर एक्स स्क्वायर प्लस एट एक्स प्लस थ्री इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे आप बोले ए बी और सी का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू है फोर, बी का वैल्यू है, ए का वैल्यू फोर, बी का वैल्यू एट, सी का वैल्यू थ्री, ए बी सी हमने निकाल के रखा है। अब हम लिखेंगे बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी, बी स्क्वायर क्या आएगा, एट स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू है फोर, सी का वैल्यू है थ्री, तो एट स्क्वायर हो क्या हो गया, सिक्सटी फोर, और फोर इंटू थ्री हो गया फोर्टी एट, सिक्सटी फोर में से फोर्टी एट माइनस करेंगे वहाँ बचा सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, इक्वल टू जीरो, सिक्सटीन है ग्रेटर देन जीरो, ठीक है ना। तो जब एक ग्रेटर देन जीरो, अब इस इक्वेशन जो हमें गिवन इक्वेशन है उसके क्या कितने रूट्स होंगे, टू रूट्स होंगे, और वो भी होंगे रियल पॉजिटिव रियल रूट्स, ओके। तो हम लेंगे बी स्क्वायर माइनस फोर सी ग्रेटर देन जीरो, द इक्वेशन हैज़ टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स,
ठीक है ना, विच कैन बी कैलकुलेटेड बाई यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड, जैसे मैंने दिखाया क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड, दैट इज एक्स इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी, ठीक है ना, दैट इज एक्स इक्वल टू माइनस एट, माइनस बी मीन माइनस एट प्लस माइनस रूट सिक्सटीन। यहाँ पे हमने क्यों लिखा रूट सिक्सटीन, क्योंकि यहाँ पे है ना बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी का वैल्यू हमने निकाल के रखा है सिक्सटीन, निकाल के रखा है ना 16, तो 16 को इस बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी के बदले देंगे तो रूट में आएगा 16, डिवाइड में क्या आएगा 2a, 2 इंटू 4, ओके। तो इसका वैल्यू क्या होगा, x इक्वल टू माइनस एट प्लस माइनस फोर, 16 में से जो हमें वैल्यू निकला वो निकला प्लस माइनस 4, जैसे मैं पहले मैंने दिखाया, डिवाइड बाई 2 इंटू 4 हो गया 8, यहाँ पे डिवाइड है, ठीक है ना। अब क्या वैल्यू है, माइनस एट प्लस फोर और माइनस एट माइनस फोर, तो यहाँ पे लिखेंगे हम एक्स इक्वल टू माइनस फोर एट प्लस फोर, माइनस एट प्लस फोर और एक्स इक्वल टू माइनस फोर, माइनस एट माइनस फोर, डिवाइड बाई यहाँ पे भी एट है, यहाँ पे भी डिवाइड बाई एट है, यहाँ पे भी डिवाइड बाई एट है, ठीक है ना। यहाँ पे माइनस एट और प्लस फोर कितने हो गए, माइनस फोर, हाँ माइनस फोर बाई एट, उसमें कैंसिलेशन हुई है। यहाँ पे भी, यहाँ पे मैं दिखाऊंगा माइनस एट प्लस फोर डिवाइड बाई एट, ये किसने बराबर, किसके बराबर होगा, माइनस फोर डिवाइड बाई एट, उसमें जब कंसिलेशन होगी होगी फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, वन बाई टू माइनस आएगा। यहाँ पे माइनस एट माइनस फोर, इट मीन्स माइनस ट्वेल्व डिवाइडेड बाई एट, यहाँ पे जब कंसिलेशन हो जाएगी फोर थ्री ज़ा फोर टू ज़ा, तो माइनस थ्री डिवाइड बाई टू आएगा, ठीक है ना। दस द रियल रूट्स ऑफ द गिवन इक्वेशन आर माइनस वन बाई टू एंड माइनस थ्री बाई टू, ओके गॉट इट। अब सेकंड एग्जांपल में हम लेते हैं एक और इक्वेशन, एट स्क्वेयर माइनस एट एक्स प्लस टू इक्वल टू जीरो। सो यहाँ पे भी ए बी सी हमने निकाल के रखा, ठीक है ना, तो बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी कितना बना, 64 माइनस 64, यहाँ पे देखिए 64 माइनस 64 दैट इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे अब कंडीशन क्या होगी, जो बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी वो इक्वल टू जीरो है, इट मीन्स अब रियल रूट जो है वो इक्वल होंगे, या हम कहेंगे एक ही रूट है, सेम रूट है, आई बात समझ में, बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी इक्वल टू जीरो, द इक्वेशन हैज टू इक्वल रूट्स और सेम रूट विच इज गिवन बाय एक्स इक्वल टू माइनस बी बाई टू ए, एक्स इक्वल टू माइनस बी बाई टू ए, ओके। तो एक्स इक्वल टू माइनस बी बाई टू ए, अब इसकी इवेल्युएशन हम करते हैं, इसकी इवेल्युएशन करने के बाद हमें मालूम चला कि माइनस माइनस ए डिवाइड बाई टू एट, इट मीन्स माइनस बी है ना, तो बी का वैल्यू क्या है, बी का वैल्यू माइनस एट है। अब यहाँ पे माइनस बी है, इट मीन्स माइनस माइनस एट, एक ये माइनस है फॉर्मूला का और ये माइनस है बी को अपना माइनस है, डिवाइडेड बाई टू ए, टू फॉर्मूला का ए जो ऊपर है, ए का वैल्यू एट। तो इवेल्युएशन करके ए माइनस नेगेटिव इंटू नेगेटिव होता है पॉजिटिव, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अब यहाँ पे कैंसिलेशन करते हैं, एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, इट मीन्स वन बाई टू, ठीक है ना। तो ये वन बाई टू इस इसका भी है, तो इसका भी है वन बाई टू, इट मीन्स सेम रूट्स है या इक्वल रूट्स है, तो हम लिखेंगे द रूट्स ऑफ द गिवन इक्वेशन इज आवर वन बाई टू एंड वन बाई टू, ओके गॉट इट। यहाँ पे समझ में आया, तो अब एग्जांपल थर्ड में चलते हैं, जहाँ पे हमने एक और इक्वेशन ली और वहाँ पे हमने ए बी सी निकाल के रखा, तो बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी भी निकालना है पहले, क्योंकि इस मेथड में जब आप बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी निकालते हो तो आपको पहले ही पता चलता है कि बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी का वैल्यू इक्वल टू जीरो है, लेस देन जीरो है और ग्रेटर देन जीरो है, ओके। यहाँ पे इवेल्युएशन करते हैं, 25 माइनस 5 इंटू माइनस 5 हो गया 25, 4 थ्री ज़ा 12, 12 थ्री ज़ा 36, 25 माइनस 36, तो 25 माइनस 36 होता है माइनस 9। अब माइनस 1 बोलिए आप, माइनस 1 लेस देन 0 है, ग्रेटर देन 0 है या इक्वल टू 0 है, एब्सोल्युटली इट इज लेस देन 0। जब ये लेस देन 0 है, इट मीन्स ये बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी किस में जाता है, भी बाद में रूट में, तो रूट में नेगेटिव 9 जाएगा। जब रूट में नेगेटिव 9 जाएगा तो ये नंबर कम्प्लेक्स नंबर होगा, अब ये रियल नंबर नहीं रहा। बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी इक्वल टू इज लेस देन जीरो, यहाँ पे बी स्क्वेयर माइनस फोर इज लेस देन जीरो, देयर फोर द इक्वेशन है नो रियल रूट्स। क्या हम लिखेंगे द इक्वेशन है नो रूट्स, कभी भी कभी क्या करता है कोई बच्चा ऐसा, देयर फोर द इक्वेशन हैज नो रूट्स,
वो नो के बाद लिखता है रूट्स, इस इक्वेशन के रूट्स नहीं है, जबकि इस इक्वेशन के रूट्स है लेकिन वो रूट्स रियल नहीं है। क्यों? यहाँ पे थोड़ा सा मैं इलाबरेट करता हूँ। ये बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी किस में जाता है? एक्स इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी। यहाँ पे देखिए बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी डिवाइड बाई टू ए, तो यहाँ पे माइनस बी का वैल्यू आएगा, ठीक है ना, टू ए का वैल्यू भी आएगा, लेकिन ये बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी, यहाँ पे देखिए बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी इसमें क्या जाएगा? नेगेटिव नाइन। तो जब भी रूट में कोई नेगेटिव नंबर आता है तो इट सीजेस टू बी अ रियल नंबर, यह रियल नंबर नहीं रहता है, इसको हम कहते हैं फिर कम्प्लेक्स नंबर। वो कम्प्लेक्स नंबर आप इंशाल्लाह 11th में पढ़ोगे, जो बच्चा मैथ लेगा तो 11th में पढ़ेगा कम्प्लेक्स नंबर क्या होता है और कम्प्लेक्स नंबर को डील कैसे करना होता है। तो यहाँ पे हमने तीन एग्जांपल्स ली। पहले वाली एग्जांपल में हमने जो बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी का वैल्यू था वो हमने ग्रेटर देन ज़ीरो निकाला, ग्रेटर देन ज़ीरो दिखाया क्योंकि तब जाके हमें इक्वेशन के टू रियल रूट्स निकले। सेकंड वाली एग्जांपल में हमने बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी जो है इक्वल टू ज़ीरो दिखाया ताकि वहाँ पे हमें टू इक्वल रूट्स आए, और थर्ड एग्जांपल में हमने लेस देन ज़ीरो निकाला बी स्क्वेयर माइनस फोर ए सी, ठीक है ना। मैंने एग्जांपल्स ही ऐसी रखी थी जिसमें पहले ये कंडीशन फुलफ़िल हो जाए, दूसरी ये कंडीशन फुलफ़िल हो जाए और तीसरी ये कंडीशन फुलफ़िल हो जाए। जब ये तीनों कंडीशंस फुलफ़िल हो जाएगी तो आपको क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड इन थ्री पोजीशंस में मिला। तो आप जान चुके कि ये मेथड किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने में हमें मदद करता है। तो ये था आज का टॉपिक, क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड। तो मुझे उम्मीद है कि आपने ये समझा होगा। अगर इसके बारे में अब कोई भी आपको कोई इंक्वायरी होगी, कोई कंसर्न, कोई करेक्शन होगी कहीं पे, तो आप मुझे कॉल कर सकते हो इस नंबर पे, या मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हो या मुझे ईमेल कर सकते हो। तो इसलिए मैं इंशाल्लाह बाकी जो मेथड्स है, बाकी जो दो मेथड्स वो अगले वीडियो में आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।